Hey folks, welcome to Digimento. This is Analog Electronics and Circuits Lecture 13. Hopefully you must have gone through all the lectures before that I covered from Lecture 1 to Lecture 12. If you haven't gone through those lectures, please go through them first and then hop on to this particular lecture. Otherwise you won't be able to get the real essence of what I'm going to teach in the succeeding lectures, in the subsequent lectures. So please go through them carefully and try to understand each and everything. Okay, and I expect you to, and I'm expecting that you are revising the concepts that I have taught you in the past lectures. Please be well versed with those concepts, otherwise you won't be able to solve the questions. Please hit the like button if you really like the video, share and subscribe to our channel, and write down your comments below in the comment section. Now, in the last lecture, we ended our discussion with the introduction to the clippers, and we also discussed about the positive clipper, or you can say the top clipper, positive peak clipper. We drew the waveforms, output waveform corresponding to the input waveform of the clipper, and also drew the voltage response, the voltage characteristics, output input to output voltage characteristics. Now let's begin our lecture with the second part of the clippers. Second one is basically your bottom clipper or negative clipper. As it's quite tacit from the name itself that we are going to talk about the clipper which clips the negative part of the lower part of the waveform. So इसमें क्या है, लेट मी राइट सम पॉइंट्स रिलेटेड टू दैट. सो इट रिमूव्स दैट पार्ट ऑफ इनपुट सिग्नल व्हिच लाइज बिलो द वोल्टेज रेफरेंस. So it's quite tacit from the name itself, that's bottom clipper and negative clipper. ठीक है, so ये जो नीचे वाला part होगा reference voltage का, जो नीचे वाला part होगा उसको ये clip करता है, उसको remove करता है. तो इसका circuit diagram कैसा होगा? This is resistor R. इसमें diode की direction थोड़ी सी reverse हो जाएगी. This is a reference voltage and this is basically your input. And the output is taken across the combination of diode and reference voltage. This is your reference voltage. This is a diode. Okay. This is basically your bottom clipper or the negative peak clipper. First case लेके चलते हैं. If VI, अगर देखो इसमें जो analysis करते हैं वही open circuit analysis होता है. Diode को initially off लिया जाता है. तो output यहाँ पे input voltage VI हो जाएगा. If VI is greater than VR. What would happen if VI is greater than VR? Your diode is reverse biased. If VI is greater than VR, diode is reverse biased, which means that it will be open circuited. Iska matlab kya nikla? VO will be equal to VI. This case ke andar, jab VI greater than VR hoga, matlab VI se bada hoga, to diode is reverse biased, VO will be equal to VI. Second case mein, if VI is less than VR, तो diode क्या हो जाएगा? Diode is forward biased, which means that it will be short circuited, which means that VO will be equal to VR. Is as simple. This is the first case when we are considering VR is positive. Okay. So इसमें first case लेते हैं when VR is positive. VR is positive. VR positive का मतलब है वही जो cases हमने discuss किए थे अभी. वही हो जाएगा. मान लो जैसे कि ये इनपुट वेवफॉर्म है, दिस द इनपुट वेवफॉर्म है, तो जो आपका एंड सपोज दैट दिस इज द रेफरेंस वोल्टेज, दिस इज द रेफरेंस वोल्टेज, दिस इज योर VI. तो आउटपुट वेवफॉर्म को मैं, लेट मी रिप्रेजेंट द आउटपुट वेवफॉर्म विद द मरून कलर. व्हेन VI इज ग्रेटर देन VR, योर VO विल बी इक्वल टू VI, एंड VI इज लेस देन VR. If VI is less than VR, VI is less than VR,
Diode is forward biased and short circuited, VO will be equal to VR, which means that for up to this particular point it will be VR, and after this point it will follow your VI. So this is basically going to be the output waveform. This is going to be the output waveform. This is your output waveform. Understand? Now let's draw the voltage transfer characteristics. Voltage transfer characteristics is very important. Multiple questions have already been asked in the gate examination or in the IES examination based on this concept. So you have voltage transfer characteristics. This is basically your VO and this is VI. Let's say this is your VR, this is also VR. Let's draw the transfer characteristics. Let me represent it with the maroon color. Now jab VI greater than VR hoga, when VI is greater than VR, what would happen? Your VO will be equal to VI. So VO will be equal to VI, matlab is point tak your VO jo hoga wo VI ke equal hoga, which means that it will follow like this. Understand? Or when VI is less than VR, to VR ke equal ho jayega. So aapka output voltage wo kuch is tarike se ho jayega. When VI is less than VR, this portion is VI less than VR, this portion when VI is greater than VR. This is VO is equal to VI and this is VO is equal to VR. This is the transfer characteristics. It will pass through from the origin. It will pass through the origin. Now, dusra case leke chalte hain ki jab VR jo hai wo negative hai. Let's consider the second case when VR is negative. Reference voltage agar negative hoga, to aap dekh sakte ho jab reference voltage hum log, chalo main aapko diagram se bata deta hu. Jaise maan lo ki reference voltage agar negative hai, which means that this is a bottom clipper. Let's say this is your reference voltage. This is your VI, this is R, this is a diode D, this is minus VR, and this is the output voltage VO. Okay? Now, jab ab main iska waveform draw karta hun, dekho, ye maan lo ki aapka input waveform hai, aur this is basically your minus VR, this is VI. Let's draw it with the maroon color. Now, if VI, agar VI minus VR se kam hoga, agar VI minus VR se kam hoga, then diode will be forward biased, which means that this will be short circuited. Short circuit ho jayega, to output VO will be equal to minus VR. So, aapke output jo ho jayega, wo in cases ke liye, matlab VI less than minus VR, matlab ye portion, your niche wala portion, VR ki niche wala portion, to ye aapka ye wala ho jayega, isko follow karega. When VI is greater than minus VR, matlab iske upar wala portion, iske upar wala portion, when VI is greater than minus VR, this will be reverse biased and VO will be equal to VI. So aapka output voltage represent ko jaise ho jayega, this will follow your input voltage. This is how it will look. This is VO. तो इसका वोल्टेज ट्रांसफर करैक्टरिस्टिक्स क्या हो जाएगा? लेट्स ड्रॉ द वोल्टेज ट्रांसफर करैक्टरिस्टिक्स. दिस इज VO, दिस इज VI, दिस इज माइनस VR एंड दिस इज माइनस VR. ठीक है, तो इसका जो ट्रांसफर करैक्टरिस्टिक्स कैसा हो जाएगा, अब देखो. When VI is less than minus VR, output will be clipped up to minus VR. So, matlab kya hai ki when VI is less than minus VR, VI less than minus VR, it will be equal to minus VR. So, ye kuch aisa ho jayega. Theek hai? When VI is greater than when VI is greater than minus VR, it will follow input voltage. So, it will be. It will look like this, pass through the origin. So this is how it will look. So this portion is when VI is less than minus VR and this portion is when VI greater than minus VR. This is VO is equal to VI
and this is VO is equal to minus VR. This is the transfer characteristics of both the circuits that we have now discussed. Okay, agar note ek point note kar lena, agar diode is ideal, diode agar ideal hai to aapka jo normal diode hota hai that will be either short circuited when forward biased or open circuited when reverse biased. When diode is not ideal, first case mein when RF is considered, agar maan lo ki forward resistance or the reverse resistance हाँ by default हम consider नहीं करते हैं, ठीक है? तो इस case में क्या होगा, जो आपका diode है उसको सबसे पहले analysis में सबसे पहले you have to replace it with, this is non-ideal diode, this is basically non-ideal, it will have some cut-in voltage as well, so सबसे पहले आपको इसको replace करना है ऐसे V gamma, okay? या फिर अगर diode आपको ऐसे दे रखा है मतलब P साइड ऊपर और N साइड नीचे, तो इसको आपको ऐसे रिप्लेस करना है. This is ideal. Okay, so this non-ideal is basically a combination of, this is non-ideal. So आप देख सकते हो कि this non-ideal is basically a combination of ideal and V gamma. अगर forward resistance भी दे रखा है, तो when it is forward bias, तो आपको forward resistance भी consider करना पड़ेगा. When it is reverse bias, you आपको reverse resistance consider करना पड़ेगा. But by default हम लोग consider नहीं करते, question में नहीं दे रखा होता, generally, in general, ठीक है? So this is how it looks. First of all, आपको cut-in voltage इसको अलग करना पड़ेगा, okay? So ये चीज बोली है कि you have to do this transformation. This is important. This transformation is very important, okay? Now let's just quickly have a look at the example. Now आपको ये example दे रखा है. In the circuit shown, cut-in voltage of the diode is 0.7 volt and input is 10 sin omega t. Plot the output waveform. अब देखो यहाँ पे कि चूंकि जो diode है ये basically आपका non-ideal diode है. सबसे पहले आपको circuit को ideal में convert करना पड़ेगा. तो हम लोग diode को इसको replace करेंगे किससे? इसे cut-in voltage और ideal diode से. Cut-in voltage 0.7 volt है. तो जब combination बनाएंगे तो आपका नया circuit जो बनेगा वो आपको कुछ ऐसा दिखाई देगा. This is R. This is the ideal diode. 5 plus 0.7 will be 5.7 volt. और this is the resistance R. This is the output voltage VO. अब एनालिसिस करने के लिए, अगेन मैंने आपको बताया था कि हमें इसको बेसिकली ओपन सर्किट एनालिसिस करना होता है. ओपन सर्किट एनालिसिस ओके. ओपन सर्किट एनालिसिस, लेट डायोड बी ऑफ इनिशियली. तो डायोड को अगर ऑफ मान लेंगे तो आपका सर्किट कुछ ऐसा दिखाई देगा. दिस इज वी आई, दिस इज रजिस्टर आर, ओके. दिस इज द ओपन सर्किटेड एंड हियर इट इज 5.7 वोल्ट. दिस इज द रजिस्टर आर, ठीक है? तो यहाँ पे लेट्स से ये जो वोल्टेज है, लेट्स से मान लो कि ये वी एक्स है, ये नोड वोल्टेज मान लो कि हम वी एक्स है. सो इफ यू अप्लाई द वोल्टेज डिवाइडर, इफ यू अप्लाई द वोल्टेज डिवाइडर योर वी एक्स. Now this is open circuited. Now here Vx will be equal to Vi by 2 because dono resistance same hai. This is R and this is also R. This Vx will be equal to Vi by 2. Understand? यहाँ तक किसी को clear, यहाँ तक clear हो जाना चाहिए. अगर नहीं clear हुआ तो दोबारा से explanation को सुनिए कि सबसे पहले open circuit analysis करेंगे, reverse bias consider करेंगे, फिर यहाँ की node voltage निकालेंगे जो कि Vi by 2 आएगी. Now अब इसमें कंडीशन बनानी है, इसमें केसेस बनेंगे. इफ Vx, अगर Vx जो है 5.7 से कम है, इफ Vx इज लेस देन 5.7 वोल्ट, अगर Vx जो है वो अगर 5.7 वोल्ट से कम है तो आपका डायोड रिवर्स बायस ही रहेगा, ठीक है? तो आपका डायोड मतलब क्या है कि दिस इंप्लाइज दैट Vi by 2 इज लेस देन 5.7 वोल्ट, व्हिच इंप्लाइज दैट Vi
is less than 5.7 into 2 is 11.4 volt. अगर VI जो है वो 11.4 volt से कम है, तो इसका मतलब है कि this diode will be reverse biased. Diode is reverse biased and output voltage will be equal to VI by 2. Output voltage जो है वो VI by 2 के equal हो जाएगा, which means that 10 sin omega t by 2, which is 5 sin omega t. This will be your output voltage. Second case में, if VX is greater than 5.7 volt, which means that VI is greater than 11.4 volt. अगर ये case है, VI is greater than 11.4 volt का मतलब क्या है कि this diode will be forward biased. Diode is forward biased, which means that VO कितना हो जाएगा? Which means the forward bias, this means it will be short circuited. और अगर ये diode short circuit होता है, your output voltage will be equal to 5.7 volt. Will be equal to 5.7 volt. So ये आपके output हो गए. So आपके दो cases बने, when VI is less than 11.4 volt, your output voltage will be 5 sin omega t. And if VI is greater than 5.7 volt, your VO will be equal to 5.7 volt. Sorry, it's 11.4. ठीक है, so आपका तब question उठता है कि क्या ये इसमें ये circuit है, is the circuit acting as a clipper? क्या ये clipper की तरह act कर रहा है? इसका answer है no, because जो आपका output vary कर रहा है वो 5 sin omega t से vary कर रहा है और 5 जो amplitude है वो 5.7 से छोटा है. आप देख सकते हो कि इसका output waveform कुछ इस तरीके से दिखाई देगा. This is the output waveform. This is plus 5 volt. This is minus 5 volt. This is 5.7. This is 5.7. Okay. So this is basically 5.7. लेकिन चूंकि आपका VI 11.4 volt से ऊपर होगा ही नहीं, तो ये हमेशा output voltage कुछ इस तरीके से vary करता रहेगा. In this, this particular circuit does not act as a clipper. यहाँ पे clipper की तरह काम नहीं कर रहा है, क्योंकि VI 11.4 volt से कभी ऊपर हो ही नहीं पाएगा, because VI की भी amplitude क्या है? As VI has maximum amplitude of 10 volt. 10 volt का ही तो है और 11.4 volt से बोल रहा है. और ये बोल रहा है कि ये VI अगर 11.4 वोल्ट से बड़ा होगा तो भी ये VI VO आउटपुट जो है वो 5.7 वोल्ट होगा, जो कि पॉसिबल ही नहीं है. दिस केस इज नॉट पॉसिबल, क्योंकि इसका एम्पलीट्यूड भी बेसिकली आपका 10 तक ही लिमिटेड है. उस केस में ये रहेगा, सो इट डज नॉट एक्ट एज अ क्लिपर. दिस सर्किट डज नॉट एक्ट एज अ क्लिपर. अंडरस्टैंड? ठीक है. नाउ अभी तक जो हमने पढ़ा वो सिंगल डायोड के हेल्प से हमने क्लिपर डिज़ाइन किया था, सिंगल डायोड. नाउ लेट्स मूव ऑन टू द थर्ड पार्ट जो है डिस्कस करने का, वो है टू लेवल शंट क्लिपर. टू लेवल शंट क्लिपर, जो भी क्वेश्चन आप फेस करेंगे उन सब की एनालिसिस बिल्कुल वैसे ही करनी जैसे मैंने इस एग्जांपल में की थी. Open circuit analysis. That's how you have to perform the analysis of every question you encounter anywhere in the examination. Okay? So two level shunt clipper कुछ इस तरीके circuit होता है. ये एक example circuit है और कोई भी multiple circuit हो सकते हैं जिसमें multiple diodes connect हो सकते हैं, multiple levels पे, multiple branches में connect हो सकते हैं. That totally depends on the mind of the examiner. तो आपके एग्जामिनर के माइंड को बढ़ के चलना है कि वो क्या पूछ सकता है, उसी हिसाब से आपको सारे के सारे मैक्सिमम क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने हैं. ठीक है, अगर इन सवालों के आप क्वेश्चंस प्रैक्टिस ना करें तो यू वोंट बी एबल टू सॉल्व द क्वेश्चंस विच इन्वॉल्व मोर देन टू डायोड्स. ओके, एनालिसिस करना मुश्किल हो जाएगा अगर प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो. ठीक है ना, ये डायोड के जितने भी क्वेश्चंस हैं दे आर मोर कंफ्यूजिंग. बीजेटी के क्वेश्चंस आराम से हो जाते हैं, बीजेटी मॉस्फेट के क्वेश्चन आराम से हो जाते हैं, दे आर सिंपल.
बट डायोड की जहाँ पे डायोड इन्वॉल्व हो जाए ना, वो थोड़ा उसका एनालिसिस थोड़ा डिफिकल्ट हो जाता है. दैट्स क्वाइट टैसिड. ठीक है, ये दो रेफरेंस वोल्टेज है VR1 एंड VR2. दीज आर द टू डायोड्स D1 एंड D2. एंड इट्स बेसिकली टू लेवल शंट क्लिपर. लेट अस से दैट VR1 इज ग्रेटर देन VR2. हमने अज्यूम किया है कि अभी चूंकि ये सर्किट बेसिकली आपके दोनों पार्ट को रिमूव करेगा, खाली वही पार्ट रहेगा जो कि VR1 और VR2 के बीच में लाई करे. ठीक है, सो बेसिकली दिस सर्किट रिमूव्स दैट पार्ट ऑफ इनपुट सिग्नल विच लाइज अबव हायर reference voltage and below the lower reference voltage. ठीक है, so cases हम देखते हैं. वही आपको open circuit analysis करना होगा. That's again simple कि आपको diode D1 D2 को आपको पहले open circuit consider करना पड़ेगा. then आपको check करना पड़ेगा कि now If VI is greater than VR1, अगर VI greater than VR1 है, this diode D1 will be forward biased. अब चूंकि VR1 से बड़ा है, of course ये बात है कि वो VR2 से भी बड़ा होगा. VR2 से बड़ा होगा तो आपको diode D2 जो है, that will be reverse biased. So आप बोल सकते हो D1 is forward biased, which means that it is on. D2 is reverse biased, which means that it is off. This will be open circuited. This will be short circuited. So आपका जो output voltage आ जाएगा, that will be equal to VR1. Okay? चूंकि ये short हो जाएगा, short circuit हो जाएगा, output voltage will be equal to VR1. Now second case देखते हैं कि if VI is less than VR2, VI अगर less than VR2 है, तो you can say this diode VI अगर VR2 से छोटा है, तो of course ये बात है वो VR1 से भी छोटा होगा, which means that diode D1 जो है, वो आपका रिवर्स बायस हो जाएगा, डायोड D2 जो है वो आपका फॉरवर्ड बायस हो जाएगा. सो यू कैन से D1 इज रिवर्स बायस, विच मीन्स दैट दिस विल बी ऑफ. या आपका D2 इज फॉरवर्ड बायस, दिस मीन दैट दिस विल बी ऑन. दिस विल बी शॉर्ट सर्किटेड, दिस विल बी ओपन सर्किटेड. अंडरस्टैंड? सो VO विल बी इक्वल टू VR2 के इक्वल हो जाएगा. ठीक है, नाउ अगर जो है इफ VI लाइज बिटवीन बोथ, दोनों के बीच में लाई करें, अगर दोनों के बीच में लाई करता है तो आपका दोनों ही डायोड ऑफ रहेंगे. बोथ डायोड्स रिमेन ऑफ, बोथ विल बी रिवर्स बायस, विच मीन दैट बोथ विल बी ओपन सर्किटेड. या आपका आउटपुट वोल्टेज विल बी इक्वल टू VI, आपका आउटपुट वोल्टेज VI के इक्वल हो जाएगा. सो आपका जब अंडरस्टैंड, so this is how you perform the analysis. This is again an open circuit analysis. diode को सबसे पहले open circuit करना पड़ेगा, then आपको perform करना पड़ेगा अपना analysis. let's just have a look at some examples based on this concept that I have just told you. कुछ अच्छे questions में कराऊंगा जिससे कि आपके concepts अच्छी तरह से clear हो जाएंगे क्या, और आपको पता लग जाएगा and you will know that you will get a hang of it. You will get a clear-cut hang of it. Okay, how to solve these questions? Let's just quickly have a look at some of the examples. This example diya rakha hai ki in the circuit shown, diodes have cut-in voltage 0.7 and input 10 sin omega t. Plot the output waveform. अब आपको मान लो कि ये circuit दिया गया है, cut-in voltage, ये non-ideal diodes हैं. Cut-in voltage इसको आपको सबसे पहले अलग करना पड़ेगा. This is VI. This is resistance R. So this is a combination of ideal and the cut-in voltage. अब देखो ये जो सर्किट होगा इसमें cut-in voltage ऐसे है, तो यहाँ जो voltage हो जाएगा that will be equal to 5.7 volt. clear? इसका जो ये जो diode है, इसका जो representation हो जाएगा that will be equal to this. ठीक है, तो ये इसे combination में आ जाएगा. this is your basically your ideal diode. एंड जब इसको हम उल्टा करेंगे, दिस विल बी इक्वल टू -7.7 वोल्ट. ठीक है,
माइनस 7.7 वोल्ट हो जाएगा. दिस विल बी आउटपुट वोल्टेज वी ओ. दिस इज योर डी टू, दिस इज योर डी वन. बोथ ऑफ दीज आर आइडियल डायोड्स. ठीक है ना. ओपन सर्किट एनालिसिस होगी फर्स्ट. आपकी ओपन सर्किट एनालिसिस ये होगी, दोनों डायोड्स को ऑफ लेना पड़ेगा. नाउ इफ वी आई, अगर वी आई 5.7 से बड़ा है, ओके, इफ वी आई इज ग्रेटर देन 5.7 वोल्ट, वी आई अगर 5.7 वोल्ट से बड़ा है, दिस डायोड डी वन, डी वन इज ऑन, डायोड डी वन इज ऑन एंड डी टू इज ऑफ, डी टू इज ऑफ. सो आउटपुट वोल्टेज कितना हो जाएगा, वो 5.7 वोल्ट के इक्वल हो जाएगा. ठीक है. सेकेंड केस, इफ इफ वी आई लेस देन माइनस 7.7 वोल्ट, तो आपका डी टू जो है इज ऑन, आपका डी वन इज ऑफ. तो इस केस के अंदर आपका आउटपुट वोल्टेज किसके इक्वल हो जाएगा, माइनस 7.7 वोल्ट. और थर्ड केस तो सिंपल ही है कि व्हेन वी ओ, व्हेन वी आई इनपुट वोल्टेज लाइज बिटवीन 5.7 वोल्ट एंड माइनस 7.7 वोल्ट, तो आपका आउटपुट वोल्टेज वी ओ विल बी इक्वल टू वी आई, बोथ डायोड्स आर ऑफ. ठीक है, बोथ डायोड्स ऑफ, दोनों ही डायोड आपके ऑफ हो जाएंगे. तो आप देखो कि जब हम प्लॉट करते हैं आउटपुट वर्सेस वी ओ, सो दिस विल बी लेट्स से दिस विल बी 5.7 वोल्ट एंड दिस विल बी माइनस 7.7 वोल्ट. ठीक है, ये आपका माइनस 7.7 वोल्ट हो जाएगा. और जब इनपुट वेव फॉर्म देखेंगे, जो आपका इनपुट वेव फॉर्म है वो 10 साइन ओमेगा टी है. सो 10 यहाँ पे कहीं होगा, लेट्स जस्ट सी, दिस इज बेसिकली योर, ठीक है. सो आपको जो आपका जो आउटपुट वेव फॉर्म होगा वो कुछ इस तरीके से दिखाई देगा. दिस इज गोइंग टू बी योर आउटपुट वेव फॉर्म. ठीक है, ये आपका आउटपुट वेव फॉर्म होगा. ठीक है, ट्रांसफर करेक्टरिस्टिक्स भी सिंपल तरीके से बना सकते हो. दिस विल बी द ट्रांसफर करेक्टरिस्टिक्स, दिस इज वी ओ एंड दिस इज वी आई, दिस इज 5.7, दिस इज ऑल्सो 5.7, दिस इज माइनस 7.7, दिस इज माइनस 7.7 वोल्ट. ठीक है, तो जब हम आउटपुट वेवफॉर्म, जब हम इसका ट्रांसफर करेक्टरिस्टिक्स देखते हैं तो कैसा दिखाई देगा, इट विल लुक समथिंग लाइक दिस. ठीक है, दिस इज बेसिकली अ वोल्टेज ट्रांसफर करेक्टरिस्टिक्स. ठीक है, लेट्स जस्ट हैव अ लुक एट अनदर. नाउ लेट्स हैव अ लुक एट दिस पर्टिकुलर एग्जांपल. In the circuit shown, the diodes are ideal. For clipping to occur, input should be outside which true extremums? मतलब क्या पूछा गया कि आउट इनपुट इनपुट वोल्टेज की ऐसी दो एक्सट्रीम वैल्यूज बतानी है जिसके बियॉन्ड जाकर आपके आउटपुट में क्लिपिंग होगी. ठीक है, सिंपल है. अब चूंकि यहाँ पे डायोड्स को आइडियल बोला गया, तो वी आर नॉट गोइंग टू कंसिडर द कट इन वोल्टेजेस ऑफ द डायोड. दे आर बेसिकली योर आइडियल डायोड्स. ठीक है, so let's say this diode is D1 and this is D2. So analysis I just already told you, you have to first of all consider all the diodes in the reverse biased. Let the diodes be reverse biased. So you can basically expect from the gate people sitting there designing the questions for the gate examination that the questions that they will design will totally be impromptu for you. Okay, the questions will totally be impromptu for you. It basically seldom happens that some questions are repeated in the examination, but it occurs seldom. It occurs on the seldom basis. So, and the questions are really impromptu. You have to be prepared for the worst.
Okay, you have to prepare for the worst. You cannot even expect the IIT people sitting there to go easy on you. So it all depends on your practice, and it all depends on your determination. It all depends on your hard work and diligence and assiduousness that you basically, how well versed are you with the concepts? The concept, these are the basic concepts that I can teach you in these through these lectures. You have to grasp each and every point that I tell you in these lectures. If you are well versed with these concepts, you won't face any problem in solving the impromptu questions asked to you in the examinations. हाँ, IES में expect कर सकते हो कि आपको questions कुछ repeated मिल जाते हैं. But you cannot expect it from GATE. GATE हमेशा ही नए questions बनाता है, नए questions frame करता है. There's a long procedure that the GATE people prepare the examinations by. So every question that they design, they goes under multiple screening tests. Okay, they are tested in the laboratories that they are. Are these circuits which are going to be asked to you in the examination giving perfect results or not? So there are many process. Lekin question jo hai wo nahi puche hi jate hain, impromptu questions honge. So let the diodes be reverse bias initially. To aapka jo circuit hai wo kuch same analysis karni hai. This is your resistance R. This will be reverse bias. Let's say this is reverse bias. This is your aapko output. Yahan pe voltage hai 1 volt. Isko bhi reverse bias kiya. तो यहाँ पे वोल्टेज आया आपका 2 वोल्ट्स, दिस इज योर 2 वोल्ट्स, एंड यहाँ पे जो रेजिस्टर आया, लेट्स से दिस इज योर R एंड दिस इज द आउटपुट वोल्टेज VO. लेट अस से यहाँ पे जो वोल्टेज है वो VX है, ठीक है. सो जो VX होगा, योर VX विल बी इक्वल टू VI बाय 2, नॉर्मल वोल्टेज डिवाइडर के कंसेप्ट से. नाउ अब यहाँ पे एनालिसिस करना पड़ेगा हमें. नाउ कि फर्स्ट केस में लेके चलो, कि अब देखो फर्स्ट केस में व्हेन अब ये उल्टा करोगे तो उसको माइनस 2 वोल्ट आएगा ना. व्हेन वी एक्स इज लेस देन माइनस 2 वोल्ट्स, व्हेन वी एक्स इज माइनस 2 वोल्ट. अब हमें बताना है कि एक्सट्रीम जहां पे क्लिपिंग होगी, तो हमें आउटपुट एक्सट्रीम वैल्यूज बतानी है. सो अगर हम देखें कि व्हेन Vx इज बेसिकली ग्रेटर देन माइनस 2 वोल्ट्स, ठीक है, या फिर हम केस लेके चलते हैं व्हेन Vx इज लेस देन माइनस 2 वोल्ट. अगर Vx जो है वो माइनस 2 वोल्ट से कम है तो आपका D2 कंडक्ट करेगा. सो आपका D2 इज ऑन एंड D1 इज ऑफ, ठीक है. अब देखो जैसे ध्यान से कि Vx अगर लेस देन माइनस 2 वोल्ट्स है तो ऑफ कोर्स ये बात है वो माइनस वोल्ट से भी कम होगा. सो आपका माइनस वोल्ट से कम होगा तो ऑफ कोर्स ये बात है डायोड D1 जो है वो रिवर्स बायस हो जाएगा, डायोड इज ऑफ. तो आपका विच मींस दैट आपका आउटपुट वोल्टेज क्या हो जाएगा, आउटपुट वोल्टेज विल बी इक्वल टू व्हाट, इसलिए फॉरवर्ड बायस विल बी इक्वल टू माइनस 2 वोल्ट. तो ये आपकी एक क्लिपिंग वैल्यू आ गई, विच मींस दैट आपका इनपुट वोल्टेज क्या हो जाएगा, Vi/2 लेस देन माइनस 2 वोल्ट, which implies that Vi is less than minus 4 volt. आपका Vi जो है वो less than minus 4 volt है, ठीक है. Second case लेके चलते हैं कि basically when, let us say कि Vx, when Vx is greater than minus 1 volt, when Vx is greater than minus 1 volt, of course ये बात है कि अगर Vx greater than minus 1 volt होगा तो minus 2 volt से भी बड़ा होगा, तो आपका D2 जो है वो रिवर्स बायस हो जाएगा. D2 is off, off को मतलब है रिवर्स बायस्ड, D1 is on, which means that this will be forward biased. तो इसका मतलब है कि जो आउटपुट वोल्टेज है वो किसके इक्वल हो जाएगा, तब माइनस वन वोल्ट. इसका मतलब है कि जो आपका Vi/2 है वो ग्रेटर देन माइनस 1 वोल्ट का मतलब क्या है, Vi इज ग्रेटर देन माइनस 2 वोल्ट. सो टू एक्सट्रीमम्स आर माइनस 2 वोल्ट एंड माइनस 4 वोल्ट. इन वोल्टेजेस पे क्लिपिंग हो रही है, इन वोल्टेजेस को अगर क्रॉस करेगा, अगर इनपुट वोल्टेज क्रॉस करेगा तो यहाँ पे ये क्लिपिंग होगी, ठीक है. सो दिस इज द आंसर. लेट्स हैव अ लुक एट अनदर एग्जांपल.
वे क्वेश्चन देखते हैं. इन द सर्किट शोन डायोड्स आर आइडियल एंड इनपुट इज 10 साइन ओमेगा टी. कैलकुलेट द मैक्सिमम एंड मिनिमम वैल्यूज ऑफ द आउटपुट. आउटपुट की मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यूज बतानी है. दिस इज द क्वेश्चन. ओके, फर्स्ट ऑफ ऑल वही काम करना है. हम मानते हैं दिस इज द डायोड D1, लेट्स से दिस डायोड इज D2. वही एनालिसिस करनी है. लेट द डायोड्स बी ऑफ इनिशियली. लेट द डायोड्स बी ऑफ इनिशियली. तो आपको सर्किट कुछ ऐसा दिखाई देगा. दिस इज वी आई, दिस इज आर एंड लेट्स से इसको उल्टा कर देते हैं. दिस इज -4 वोल्ट, दिस इज 10K, दिस इज ऑल्सो 10K एंड इसको भी हम ऑफ मानते हैं. दिस विल बी 4 वोल्ट्स एंड दिस इज बेसिकली योर आउटपुट. ठीक है, अब यहाँ जो नोड वोल्टेज आया है, लेट्स से इज इक्वल टू Vx. व्हाट दैट Vx बी, Vx कितना हो जाएगा, लेट्स से कोई वोल्टेज है Vx. ठीक है, अच्छा अब जो ये करंट जानी रही है तो Vo, हम Vx को Vi के इक्वल मान लेते हैं. इस केस के अंदर Vx विल बी इक्वल टू Vi. पहला केस लेके चलते हैं कि वेन, अब चूंकि यहाँ करंट नहीं जाए तो यहाँ पे इधर ये वोल्टेज भी Vx ही होगा जब हम इनिशियल एनालिसिस परफॉर्म कर रहे हैं. ठीक है, नाउ लेट अस से कि Vx इज लेस देन, अब यहाँ पे दो वोल्टेजेस हमारे पास अवेलेबल हैं. फर्स्ट केस लेके चलते हैं व्हेन Vx इज ग्रेटर देन, व्हेन Vx लेट्स से इज ग्रेटर देन 4 वोल्ट. एक एक्सट्रीम वैल्यू ले ली हमने. व्हेन Vx इज ग्रेटर देन 4 वोल्ट का मतलब है दिस डायोड D1 विल बी फॉरवर्ड बायस्ड. एंड चूंकि 4 वोल्ट से बड़ा है तो -4 वोल्ट से भी बड़ा होगा. इसका मतलब है कि आपका एन साइड पॉजिटिव पोटेंशियल पे है और पी साइड लोअर पोटेंशियल पे है. तो डायोड D2 विल बी रिवर्स बायस्ड. सो यू कैन से डायोड D1 इज फॉरवर्ड बायस्ड एंड D2 इज रिवर्स बायस्ड. रिवर्स बायस्ड, दिस विल बी ओपन सर्किटेड, दिस विल बी शॉर्ट सर्किटेड. तो इसका मतलब है कि Vo जो हो जाएगा तो आपका D1 विल बी शॉर्ट सर्किटेड. D1 जो है वो आपका शॉर्ट सर्किट हो जाएगा. आउटपुट वोल्टेज विल बी इक्वल टू 4 वोल्ट. आपका आउटपुट वोल्टेज जो हो जाएगा वो 4 वोल्ट हो जाएगा. नाउ सेकेंड केस को अगर हम कंसिडर करना चाहें, अब पूछा गया फालतू का हमें ज़्यादा एनालिसिस करने की जरूरत नहीं है क्योंकि हमें मैक्सिमम मिनिमम वैल्यूज बतानी है आउटपुट की. सेकेंड केस में लेट अस से दूसरी एक्सट्रीम वैल्यू क्या हो जाएगी, Vx इज लेस देन -4 वोल्ट. व्हेन Vx इज लेस देन -4 वोल्ट योर D2 विल बी फॉरवर्ड बायस्ड, D1 विल बी रिवर्स बायस्ड. आपका D1 इज ऑफ एंड D2 इज ऑन. दिस विल बी फॉरवर्ड बायस्ड, दिस विल बी रिवर्स बायस्ड. तो आपका सर्किट कुछ ऐसा दिखाई देगा. लेट अस सी कि आपका सर्किट कैसा दिखाई देगा. Vi, दिस इज Vi, दिस इज 10K, दिस इज योर 10K एंड दिस इज बेसिकली योर -4 वोल्ट. दिस इज योर -4 वोल्ट. ओके, एंड दिस विल बी ओपन सर्किटेड, दिस इज योर +4 वोल्ट एंड दिस इज योर आउटपुट. तो अगर आपका आउटपुट वोल्टेज भी यहाँ पे अपीयर हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे ओपन सर्किटेड है, आउटपुट वोल्टेज भी यहाँ पे अपीयर हो जाएगा. सो आउटपुट वोल्टेज हम लोग जस्ट वोल्टेज डिवाइडर सर्किट लगाना होता है. वोल्टेज डिवाइडर फॉर्मूला कितना हो जाएगा, Vi into -Vi into 10K, दिस Vi into 10K प्लस, ये जो फॉर्मूला आता है वो सुपरपोजिशन से आता है, प्लस -4 वोल्ट into 10K. दिस इज -4 into 10K डिवाइडेड बाय 10K प्लस 10K. सो आपका आउटपुट वोल्टेज कितना आ जाएगा, दैट विल बी इक्वल टू Vi -4 डिवाइड बाय 2. तो आपका आउटपुट वोल्टेज विल बी इक्वल टू Vi -4 डिवाइड बाय 2. तो Vi का जो मिनिमम वैल्यू जो आ जाएगा, मैक्सिमम वैल्यू तो +4 वोल्ट हो गया. Vi कब मिनिमम, Vo आउटपुट जो है वो मिनिमम कब आएगा, व्हेन Vi इज इक्वल टू -10. ओके, सो Vo विल बी मिनिमम मिनिमम व्हेन Vi इज मिनिमम. व्हेन Vi इज मिनिमम, Vi मिनिमम इज -10 बिकॉज Vi इज 10 sin ओमेगा टी. ठीक है, सो जो आपका Vo मिनिमम विल बी इक्वल टू -10 -4 डिवाइड बाई टू
minus 10 minus 4 divided by 2, which will be equal to minus 14 divided by 2, which is minus 7 volt. So aapka VO maximum value will be plus 4 volt and VO minimum value will be minus 7 volt. This is the answer. Okay, let's have a look at another example now. Ye bhi achha question hai. In the circuit shown, Zener diode is ideal and input is 12 sin omega t. Plot the output waveform assuming VZ being equal to 6 volts. Now basically, ek main note yahan pe banana chahta hoon ki aapka Zener diode bhi clipper ki tarah istemal ho sakta hai, because it offers breakdown voltage of, it offers some breakdown voltage as well, and we can use that breakdown voltage to clip a particular input. Okay, so Zener diode can also be used in a clipper. Okay, so when Zener diode is forward biased, it works as a normal diode. It will be short circuited. Zener diode is reverse biased and not in breakdown. When Zener diode is reverse biased and not in breakdown, it will act as a normal diode. It will act as an open circuit. When Zener diode is reverse biased and in breakdown, this will be replaced with VZ. Uske Zener diode ko we can replace it with its corresponding VZ. ठीक है? Now, first case लेके चलते हैं, वही open circuit analysis है. If VI less than, now in this case, when let's say if VI is less than, now if VI is less than 0, when VI is negative, or you can say when VI is negative, your diode is forward biased, hence short circuit ho jayega. So output voltage kitna aa jayega? Your output voltage will be equal to VI. Second case, if VI is positive. Now ab VI ko positive kiya, isme first case aata hai, if VI is less than 6 volt, then diode is reverse biased and not in breakdown. This means that it will be open circuited. When VI is positive, this diode will be reverse biased and is not in breakdown when VI is less than 6 volt. So this will be open circuited, then VO will be equal to 0 volt. Aapka output voltage ho ki 0 volt ho jayega, since this diode will be replaced with an open circuit. Open circuit ho gaya, to output voltage will be equal to 0. Theek hai? Output voltage will be equal to 0. Third case, now in this ki dusra case nikalta hai, if VI is greater than 6 volt, then diode is reverse biased and in breakdown. So aapka jo circuit ho jayega kuch is tarike se dikhai dega. This is VZ equal to 6 volt, this is basically your R, and this is basically your output VO. So jo aapko VO jo ho jayega, if we apply the KVL in this case, this is minus VI minus VI plus 6 plus VO will be equal to 0. VO will be equal to VI minus 6. So us case ke andar aapka VO jo ho jayega, that will be equal to VI minus 6. Ab iska output waveform banate hain jo ki bahut hi acha dikhai dega. Dekho, sabse pehle hum log input waveform draw karte hain. ठीक है, इनपुट वेवफॉर्म कुछ इस तरीके से दिखाई देगी. ठीक है, इनपुट वेवफॉर्म का है 12 sin omega t, व्हिच मींस दैट इसका जो एम्पलीट्यूड है वो 12 है, इसका भी एम्पलीट्यूड ये 12 है. दिस इज बेसिकली योर इनपुट वोल्टेज VI.
अब यहाँ दो वोल्टेज हम सेट करते हैं, 6 वोल्ट सेट करते हैं. दिस इज बेसिकली योर 6 वोल्ट, लेट्स से दिस इज योर 6 वोल्ट. ओके, हमने 6 वोल्ट यहाँ पे सेट कर दिया. ठीक है, लेट्स यूज अनदर कलर टू रिप्रेजेंट द आउटपुट वेव फॉर्म. ग्रीन, लेट्स यूज ग्रीन. नाउ इफ वी आई इज नेगेटिव, तो डायोड वी ओ विल बी इक्वल टू वी आई. तो मतलब वी आई जब नेगेटिव होगा तो आपको आउटपुट वोल्टेज जो है वो ऐसे ही रहेगा, वी आई को फॉलो करेगा. ठीक है, ये आपका आउटपुट वोल्टेज होगा सिंस वी आई इज नेगेटिव. दिस इज योर ओरिजिन. नाउ इफ वी आई इज पॉजिटिव एंड इफ वी आई इज लेस देन 6 वोल्ट्स, योर आउटपुट वोल्टेज वी ओ विल रिमेन इक्वल टू जीरो. मतलब यहां तक, इस लाइन तक, ये आपका आउटपुट वोल्टेज जीरो रहेगा. मतलब ये जीरो रहेगा. समझ में आ गया? यहां तक ये जीरो रहेगा, आउटपुट वोल्टेज जीरो रहेगा. ठीक है, व्हेन वीआई इज पॉजिटिव एंड इफ वीआई इज ग्रेटर देन 6 वोल्ट, व्हेन वीआई इज ग्रेटर देन 6 वोल्ट, डायोड इज रिवर्स बायस्ड एंड इज इन ब्रेकडाउन. आपका आउटपुट और इनपुट में रिलेशन ये आ गया. सो व्हेन वीआई इज प्लस 12 वोल्ट्स, व्हेन वीआई इज प्लस 12 वोल्ट्स, वीओ विल बी इक्वल टू 12 माइनस 6, 6 वोल्ट. मतलब जो आपका आउटपुट वोल्टेज है वो यहाँ पे क्लैंप होगा. आपका आउटपुट वोल्टेज यहाँ पे क्लैंप होगा, इधर आपका आउटपुट वोल्टेज यहाँ क्लैंप होगा. तो इसका वेरिएशन भी साइनसोइडल ही होगा, हल्का फुल्का. सो आपका आउटपुट वेरिएशन कुछ इस तरीके से होगा. सो दिस इज बेसिकली योर आउटपुट वोल्टेज. सो योर आउटपुट वोल्टेज वुड लुक समथिंग लाइक दिस. ठीक है, अच्छा क्वेश्चन था काफी. ठीक है, एक और एग्जांपल सॉल्व करते हैं. नाउ लेट्स हैव अ लुक एट दिस पर्टिकुलर एग्जांपल. इन द सर्किट शोन ज़ीनर डायोड्स आर आइडियल एंड दे हैव ब्रेकडाउन वोल्टेजेस ऑफ 4.2 वोल्ट्स. प्लॉट द आउटपुट वेवफॉर्म इफ द इनपुट इज 10 sin ओमेगा टी वोल्ट्स. ठीक है, एनालिसिस परफॉर्म करते हैं. फर्स्ट केस में वही ओपन सर्किट एनालिसिस परफॉर्म करना होता है. इसको हम बाय डिफॉल्ट हम ग्राउंड मान लेते हैं, इस नोड को. ठीक है, ना फर्स्ट में मानते हैं कि इफ वी आई, लेट्स से वी आई इज नेगेटिव. फर्स्ट केस लेके चलते हैं, व्हेन वी आई इज नेगेटिव एंड इफ वी आई अगर नेगेटिव है और इफ वी आई, अब देखो चूंकि अब ये नेगेटिव है, दिस डायोड विल बी फॉरवर्ड बायस्ड. लेट्स से हम लोग उसको D1 और उसको D2 मान लेते हैं. ओके, D1 इज फॉरवर्ड बायस्ड, डायोड D1 जो होगा वो फॉरवर्ड बायस होगा, विच मीन्स दैट इट विल बी शॉर्ट सर्किटेड. डायोड D1 विल बी शॉर्ट सर्किटेड. नाउ दिस डायोड, नाउ इस केस के अंदर इफ वी आई चूंकि नेगेटिव है, इफ वी आई इज ग्रेटर देन वी आई, इफ वी आई इज ग्रेटर देन माइनस 4.2 वोल्ट्स, इफ वी आई इज ग्रेटर देन माइनस 4.2 वोल्ट्स, क्योंकि वी आई अगर नेगेटिव है, इफ वी आई इज ग्रेटर देन माइनस 4.2 वोल्ट्स, तब क्या होगा? अब देखो, मान लो कि डायोड D1 तो ऑब्वियसली बात है फॉरवर्ड बायस होगा, बिकॉज एन टाइप टर्मिनल जो है वो लेस पोटेंशियल पे एज कम्पेयर टू द पी टाइप. दिस डायोड विल बी फॉरवर्ड बायस, शॉर्ट सर्किटेड. इफ वी आई इज लेस देन माइनस 4. ग्रेटर देन माइनस 4.2 वोल्ट्स, ग्रेटर देन 4 माइनस 4.2 वोल्ट्स होगा, इसका मतलब है कि D2 इज रिवर्स बायस्ड एंड नॉट इन ब्रेकडाउन. डायोड D2 विल बी रिवर्स ब्रेकडाउन एंड देन आउटपुट वोल्टेज विल बी इक्वल टू 0 वोल्ट. आउटपुट वोल्टेज क्या होगा? 0 वोल्ट. रिवर्स बायस मतलब नॉट इन ब्रेकडाउन का मतलब है डायोड D2 विल बी ओपन सर्किटेड. डायोड D2 विल बी ओपन सर्किटेड. दूसरा केस निकलता है इफ वी आई इज लेस देन माइनस 4.2 वोल्ट. अगर वी आई माइनस 4.2 वोल्ट से कम होगा, देन डायोड D2 इज फॉरवर्ड बायस्ड, सॉरी डायोड D2 इज रिवर्स बायस्ड एंड
will be in breakdown. Diode D2 will be in breakdown, which means that it will be replaced with its equivalent potential of 4.2 volts. ठीक है, तो ये इस तरीके से replace हो जाएगा. तो output voltage कितना आ जाएगा? फिर output voltage जब KVL apply करेंगे इसमें, तो आपका circuit जो होगा कुछ इस तरीके से दिखाई देगा. इस case के अंदर this will be short circuited, this will be 4.2 volt and this is resistor R. This is output voltage VO, this is VI. So output voltage will be equal to VI plus 4.2 volt. आपका output voltage कुछ इस तरीके से दिखाई देगा, VI plus 4.2 volt. ठीक है, समझ में आया? Now second case लेके चलते हैं. If VI is positive, VI को अगर हम positive लेते हैं, अगर VI positive है, VI अगर positive है, तो diode D1 will be reverse biased. D1 is reverse biased. Now in इसमें भी दो cases बनेंगे. अगर VI positive है और if VI, if it is positive and if VI is less than 4.2 volt, VI is less than 4.2 volt, अगर कम है, then diode D1 is reverse biased and not in breakdown. ठीक है, VI अगर less than and there will be not in breakdown, which means that this will be open circuited. And diode D2 is, चूंकि VI positive है, diode D2 will be forward biased. Diode D2 is forward biased. Diode D2 तो forward biased रहेगा, मतलब है कि ये short circuit हो जाएगा. D2 is forward biased, short circuited. इसका मतलब है आपका circuit कुछ इस तरीके से दिखाई देगा. This will be open circuited, this will be short circuited. An output resistance, this is your R, this is the output voltage VO, this is VI, which means that इस case के अंदर जो VO होगा, that will be equal to 0 volt. Second case में, if VI is greater than 4.2 volt, greater than 4.2 volt हुआ, इसका मतलब है कि अगर greater than 4.2 volt से बड़ा हुआ, then diode D1 is reverse biased, diode D1 is reverse biased and is in breakdown. And is in breakdown region, which means that this will be represented with corresponding zener voltage V2. And diode D2, to aapka forward bias rahega, this will be short circuited. Aapka circuit kuch is tarike se dikhai dega. This is your VI. ठीक है, तो जो आपका आउटपुट वोल्टेज हो जाएगा, that will be equal to VI minus 4.2, if we apply the KVL in this case. ठीक है, now let's draw the output waveform. इसका waveform किस तरीके से दिखाई देगा? This is VI. Let's say your input voltage is varying like this. It is basically oscillating between plus minus 10. So plus minus 10, this is, let's say this is your plus 10 volts, this is minus 10 volt. ठीक है, हम इसमें दो voltage levels को mark कर देते हैं, plus 4.2 and minus 4.2. This will be your plus 4.2 and this will be your minus 4.2. This is plus 4.2 volt, this is minus 4.2 volt. ठीक है, this is your origin. Let's draw with another color in order to represent the output voltage. Now when VI, let's say VI को positive लेके चलते हैं, when VI is positive and VI is less than 4.2 volt, output voltage will be equal to 0. मतलब when VI is positive and less than 4.2 volt, मतलब यहाँ तक तो आपका output 0 रहेगा, यहाँ तक आपका output 0 रहेगा, यहाँ तक आपका output 0 रहेगा, यहां तक आपका आउटपुट 0 रहेगा, यहां तक आपका आउटपुट 0 रहेगा, यहां तक आपका आउटपुट 0 रहेगा. ये डॉटेड लाइन से इसको आप कंसीडर मत कर लीजिएगा कि ये भी वोल्टेज वेरिएशन है, नहीं, बोल्ड लाइन जो दिखा रहा हूं वो आपका आउटपुट वोल्टेज है. ठीक है, ये आपका आउटपुट वोल्टेज है इसमें.
ठीक है. नाउ व्हेन वी आई इज ग्रेटर देन 4.2 वोल्ट, आउटपुट वेरिएशन इज वी आई माइनस 4.2. ओके, सो व्हेन वी आई इज इक्वल टू 10 वोल्ट, व्हेन वी आई इज इक्वल टू 10 वोल्ट, व्हेन वी आई इज इक्वल टू 10 वोल्ट, योर आउटपुट वोल्टेज विल बी इक्वल टू 10 माइनस 4.2. 10 माइनस 4.2 इज 5.8 वोल्ट्स. 10 माइनस 4.2 इज 5.8 वोल्ट्स. ठीक है, सो आपका आउटपुट वोल्टेज जो हो जाएगा वो 5. समवेयर हियर, यहाँ पे वोल्टेज आएगा 5.8 वोल्ट, इधर कहीं आएगा. ठीक है, यहाँ कहीं आएगा. दिस विल बी योर, लेट मी राइट इट हियर, दिस इज 5.8 वोल्ट. सो आपका जो आउटपुट वेरिएशन होगा वो कुछ इस तरीके से होगा. दिस इज बेसिकली योर 5.8 वोल्ट. ठीक है, नाउ सेकेंड केस लेके चलते हैं. व्हेन वी आई इज नेगेटिव, व्हेन वी आई इज नेगेटिव, इफ वी आई इज ग्रेटर देन माइनस 4.2 वोल्ट, आउटपुट वोल्टेज विल रिमेन इक्वल टू जीरो. विच मीन्स दैट यहां तक जो है वो आपका आउटपुट जीरो रहेगा, यहां तक जो है वो आपका आउटपुट जीरो रहेगा, यहां तक जो है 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 आपका आउटपुट जीरो रहेगा. अंडरस्टैंड, ये आपका वेरिएशन होगा यहां तक पूरे का. ठीक है, नाउ व्हेन वी आई इज, व्हेन वी आई इज लेस देन माइनस 4.2 वोल्ट, वी आई विल बी इक्वल टू वी आई प्लस 4.2. वी आई प्लस 4.2, वी आई कितना अगर माइनस 10 है, सो व्हेन वी आई इज माइनस 10 वोल्ट, जो आपका वी ओ होगा वो माइनस 5.8 वोल्ट हो जाएगा. सो आपका लेट अस से दिस इज बेसिकली योर माइनस 5.8 वोल्ट. सो आपका समवेयर ये पॉइंट होगा, ये पॉइंट होगा, ये पॉइंट होगा. सो जो आपका वेरिएशन होगा इट विल लुक समथिंग लाइक दिस. सो दिस बेसिकली इज योर आउटपुट वोल्टेज. दिस इज योर आउटपुट वोल्टेज वेरिएशन. ठीक है, सो लेट मी समराइज दिस पॉइंट दिस दैट. व्हेन वी आई इज नेगेटिव, व्हेन वी आई इज नेगेटिव, एंड इफ वी आई इज ग्रेटर देन माइनस 4.2 वोल्ट, सो जो आपका आउटपुट वोल्टेज है दैट विल बी इक्वल टू जीरो वोल्ट, एंड इफ वी आई इज लेस देन माइनस 4.2 वोल्ट, आउटपुट वोल्टेज विल बी इक्वल टू वी आई प्लस 4.2 वोल्ट, एंड वी आई इज पॉजिटिव, वी आई इज पॉजिटिव, व्हेन वी आई इज लेस देन 4.2 वोल्ट, वी आई इज लेस देन 4.2 वोल्ट, आउटपुट वोल्टेज कितना हो जाएगा जीरो वोल्ट, एंड इफ वी आई, एंड इफ वी आई ग्रेटर देन 4.2 वोल्ट, आउटपुट वोल्टेज कितना हो जाएगा वी आई माइनस 4.2, वी आई माइनस 4.2. दिस इज बेसिकली योर ओवरऑल एक्सप्रेशन, दिस इज योर सोल्यूशन. ओके फोक्स, आई एम स्टॉपिंग दिस लेक्चर हियर. आई विल सॉल्व सम मोर प्रॉब्लम्स इन द नेक्स्ट लेक्चर. टिल देन प्लीज गो थ्रू दीज लेक्चर्स वेरी केयरफुल, बिकॉज दीज लेक्चर्स हैव गॉट हेल लॉट ऑफ इम्पोर्टेंस, एंड मेनी अ टाइम्स इट हैज अकर्ड दैट लॉट ऑफ क्वेश्चंस आर आस्क्ड फ्रॉम दिस पर्टिकुलर टॉपिक. यू कैन एनकाउंटर मल्टीपल क्वेश्चंस विद मल्टीपल डायोड्स फिटेड इन मल्टीपल फैशंस विच यू कैन नॉट इवन प्रेडिक्ट. ओके, ट्राई टू सॉल्व एज मेनी क्वेश्चंस एज यू कैन, ट्राई टू जॉइन अवर टेस्ट सीरीज एज वेल, सो दैट यू कैन हैव अ बेटर प्रैक्टिस ऑफ more questions and better clearance of the concepts. Thank you very much.